A very, very warm good evening, my dear kids. This is Dr. Vani, and on behalf of Vedantu Biotronic, I welcome you all to a super duper amazing session known as the DNA fingerprinting. इसी के साथ बढ़ते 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 हम एक ऐसी जगह पर पहुंच चुके हैं जहां पर ये अमेजिंग चैप्टर खत्म होने वाला है. सो हमारी क्लास 11th के लिए वी आर अबाउट टू फिनिश ऑफ अ सुपर अमेजिंग टॉपिक कॉल्ड द कार्डियक सिस्टम. और आपके लिए जेनेटिक्स, तो नेक्स्ट कौन सा मजेदार टॉपिक होने वाला है? बायोटेक होगा, क्या होगा? व्हाट इज द अमेजिंग नेक्स्ट टॉपिक दैट वी आर गोइंग टू बी डूइंग? I will very, very soon let you know, right? इसी के साथ आपको 11th revise करवाया जाएगा. हो सकता है कोई botany का topic उठा लिया जाए, like photosynthesis, respiration for class 11. So 12th वाले बच्चों, 12th board and NEET 2021, please start attending the 5 PM session also, ताकि आपकी preparation अच्छी चले, right? पल्लवी, शुभांगी, सुमेरा, विनय, you must attend those sessions as well so that your preparation can be really very nice, right everybody? You don't have to miss those sessions and apne sessions to aapko definitely attend karne hi hai, right everybody? Chaliye, to isi ke saath aaj ki class ko aage badhate hain. Anything that you guys want to ask me, you can ask me now. But let's move ahead. So, दोनों sessions अगर आप attend करोगे, 11th and 12th की preparation बहुत ही बढ़िया तरीके से आगे बढ़ेगी. तो लोग देखती थी हाथ सुन, yes, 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 सुन रहा है? Right. चलिए. So बच्चों, आज का दिन है Wednesday. Tomorrow is a beautiful day of Thursday. And happy Janmashtami. जो लोग दो तीन दिन से पिछले celebrate कर रहे हैं, कहीं पर midnight में होता है, कहीं पर कल होता है, right? एवरीबडी, चलिए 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 आगे बढ़ते हैं. और मैं आपको यूर क्लास 11, तो 11th और 12th वाले दोनों लेक्चर देखिए, फटाफट प्रिपेयर करो. टुडे वी स्टार्टेड आवर विद सरप्राइज टेस्ट. वी मूव्ड ऑन टू मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस. मैंने बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन में ओपन एंड क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम कराया, सिंगल डबल सर्कुलेशन, बहुत अमेजिंग क्लास. और अब मैं आपको कराने वाली हूँ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग. पर ना, मेरा एक छोटी सी बात है, मैं कर दूं आज आप लोगों से, तो वो बात ये गाइज, यार जल्दी कोई नहीं है. एग्जाम हमारा 2021 में है. हो सकता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के लिए आई माइट टेक 2 days. आई टेल यू व्हाई. व्हाई विल आई टेक 2 days? क्योंकि इसमें 5 कॉन्सेप्ट्स आपको समझाना है. पॉलीमरेज चेन रिएक्शन आपको समझाना है, एम्प्लीफिकेशन आपको समझाना है, इल्यूशन आपको समझाना है, एगरोजेल इलेक्ट्रोफोरेसिस आपको समझाना है, right? So it's got a lot of concepts. So हो सकता है I might break it into 2 parts and we will really understand it right till the depth. कल, right? कल एक crack neat with mini neat का एक surprise test या कुछ ऐसा आप लोगों के लिए आ सकता है. So just stay tuned. But कल का class is a very important. Oh, look at this. What do you see there? Emmanuel, Nitya, what do you see there? Tomorrow 9 PM. Every single one has to come. Awesome blossom. What do I see? I see a surprise revision part test too, because our first surprise revision test was amazing. So 12th batch, we are getting into the grind. 2020 ke baad aapki baari hai, we're really getting into the grind. Are you ready for surprise revision test? Jitna topic mein abhi tak karwa chuki hu, sab pe ek revision test. Cool. बना दो हाथ, बना दो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब. सो ऑल ऑफ यू, पक्का प्रॉमिस, व्हाटएवर टॉपिक्स आई हैव डन टिल नाउ, वो सारे टॉपिक्स पे मैं सरप्राइज रिवीजन टेस्ट कल लेने वाली हूँ, राइट? क्वेश्चन बैंक आएगा प्लांट किंगडम पे क्लास 11th के लिए, व्हिच यू डोंट हैव टू मिस. 30 days strategy for NEET 2020. Strategy कम timetable ज्यादा है. It's a detailed timetable. Details. So tomorrow Thursday is going to be a magnificent Thursday, like a terrific Thursday. I think Thursday ko hum naam de rahe the terrific Thursday. So 30 days wala strategy lecture kisi ko miss nahi karna hai. Guys, agar aap ye awesome lectures kal dekhe, MCQ, strategies, timetable. If you don't want to miss all of these super amazing things which happen only and only on one bio channel, that's called as We Biotronic. I know you want to press the subscribe button right now, right? Yes, rank booster 2.0 वापस आ जाएगा on the next day. So rank booster 2.0 तो चलता ही चला जाएगा. Hit the subscribe button, guys. वो bell icon को press कर दीजिए so that you don't miss on any of the lectures. Make sure आप हमारे lecture को subscribe कर रहे हैं, like कर रहे हैं, share कर रहे हैं. Telegram group में you're joining with us so that all your doubts get over. You become a part of the Biotronic Wall of Payment. इसी के साथ PDF ले रहे हैं. इसी के साथ let's start today's class. मैं प्रो मेंबरशिप की बात जरूर करूंगी, बट लेट्स फर्स्ट स्टार्ट स्टडी एंड देन आई विल टेल यू द सुपर अमेजिंग बेनिफिट्स ऑफ द प्रो मेंबरशिप. आपको ये भी पता होना चाहिए दैट लास्ट ईयर अगर आपका केबीपीवाई क्लियर नहीं हुआ, इसका मतलब ये नहीं है आपका इस साल क्लियर नहीं होगा. आपको पता है लास्ट ईयर अगर मेरे 20 स्टूडेंट्स ने केबीपी
पीवाई क्लियर किया है तो आपको पता होना चाहिए दैट उसमें से मैक्सिमम स्टूडेंट्स क्लास 12 के थे. सो क्लास 12 यू मस्ट गिव केवीपीवाई. और ये जो केवीपीवाई है ना क्रैश कोर्स, ये जो केवीपीवाई क्रैश कोर्स 8 सेशंस पर वीक होंगे, 8 सेशंस बाय टीचर्स हु हैव प्रोड्यूस्ड रिजल्ट्स. Teachers who have produced results, not new teachers. New teachers of you know Vedanta not going to take. वो teachers PCB पढ़ाएंगे जिन्होंने results निकाले हैं last year. 9 weeks, 72 lectures, physics, chemistry, maths, bio with 5 complete tests. Can you read the first line? Right? It is absolutely free. It's complimentary. जो सब्सक्रिप्शन लेते हैं फॉर 11th क्लास, अगर 11th क्लास वाले को इट इज एब्सोल्युटली फ्री. 12th के सब्सक्रिप्शन की भी मैं बात करूंगी. अच्छा कितने बच्चे ऐसे हैं, आई रियली वांट टू टॉक अबाउट दिस, जस्ट गिव मी 1 मिनट फिर मैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पे आ रही हूं. कितने बच्चे ऐसे, अगर मैं आपको एक बात बताऊं विच विल रियली बी लाइक वाओ ये मैम ने क्या बोल दिया. मैं आपको एक चीज दिखाना चाहती हूँ. विल कम टू द टू यू नो द क्लास इन द नेक्स्ट 1 मिनट. आपको यहां पर एक चीज दिख रही होगी, थाउजेंड्स ऑफ माइक्रो कोर्सेस, और आपको पता ही होगा ये क्या बात है. सो मेरे माइक्रो कोर्सेस चलते हैं 11 रुपीज, थाउजेंड्स, नॉट 1, नॉट 2, नॉट 3, नॉट थाउजेंड्स. तो आपने ऐप को डाउनलोड करना है. थैंक यू हिमांशु. आपने ऐप को डाउनलोड करना है. और ये आपको पता है, अगर आप मेरा बैच ज्वाइन करते हो कोई भी, आपको लग रहा है मैम मेरे को ना 2 क्लास मिस हो गई, मेरी मुझे कहीं किसी रिलेटिव के घर जाना पड़ा, मैम मेरा वो फर्स्ट चैप्टर मिस हो गया, कैन यू, ऑल ऑफ दिस इज फ्री विद प्रो. तो आप, और एवरी वीक, लेट मी ऑल्सो टेल यू दिस थिंग, एवरी वीक वी स्टार्ट 2 न्यू माइक्रो कोर्सेस, every chapter, every topic. Guys, the pro membership is a weapon you must have. All of these are free. KVPY, हमारे जो 11th और 12th के pro के बच्चे होंगे, उनको KVPY के लिए, they don't even have to spend 1 penny. KVPY की 72 classes, micro courses, crash course. We don't take any money from our regular students for crash course. It is complimentary, it is free, along with thousands of tests and material, 4,000 plus hours of learning, 10,000 plus MCQs, write my micro courses, recordings, everything is free along with unlimited lectures. Aap dekhiye test series, analysis tests mein aapko dikhati hu, aise schedule aata hai, tests hote hain, unlimited tests, all of this is absolutely complimentary with the pro membership. And if I tell you pro membership, kitne ka hai pro membership? Hai 2600 rupees ek mahine ka, 2600, which makes it to 600 to 700 for one subject in 1 month. Don't let this opportunity go, guys. Right? Aap pakka chale jaiyega इस कोर्स ओवरव्यू के बाद. एनरोल नाउ पे, एनरोल नाउ करने के बाद कोड डाल दीजिएगा नीट प्रो एंड बाय. वी हैव हंड्रेड्स ऑफ सेल्स एवरी डे, डोंट मिस दिस अपॉर्चुनिटी. 2600 पर मंथ मेंटी क्विज होगा. और अब मैं आपको पढ़ा देती हूँ आज का सुपर डुपर अमेजिंग एलिजेंट. देखिए ये कितना रिलैक्स लग रहा है ना, दिस पर्सन इज लुकिंग लाइक यू नो यू वांट टू टेक माय फोटोग्राफ. As if I have achieved something, as if I have done something, right or wrong? Yes, everybody. तो ये इसीलिए है, because he is the one who has developed DNA fingerprinting. If I tell you that हम सबका DNA 99.9% same है, but that 0.1% of DNA which is different can only be found out through the technique of DNA fingerprinting. एक word होता है जो criminal investigations में use किया जाता है, उसको कहते हैं प्रोफाइलिंग, मतलब पता लगाना कि चोर कौन है, हु इज द कल्प्रिट, हु इज द मर्डरर. टू मेक अ प्रोफाइल ऑफ समबडी, दैट्स रेफर्ड टू एज द डीएनए प्रोफाइलिंग. सो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग और डीएनए प्रोफाइलिंग इज अ मेथड यूज्ड टू आइडेंटिफाई एन इंडिविजुअल फ्रॉम अ सैंपल ऑफ डीएनए. अगर मैं किसी क्रिमिनल की बात करूं तो हो सकता है सैंपल में सिर्फ एक ड्रॉप ऑफ ब्लड हो सकता है इट कुड बी सिर्फ वन स्ट्रैंड ऑफ हेयर, अ स्मॉल पीस ऑफ नेल, राइट. द क्रिमिनल वेंट ऑन टू सिप एंड हैव सम वाटर
right? So a little bit of saliva. So from the sample of the DNA, which could be really small, we find out the DNA. From the sample, which could be really, really small. But each one of us has a unique pattern. Yes or no? Yes, हर किसी का एक यूनिक पैटर्न होता है. क्या होता है बता दीजिए. देयर इज अ यूनिक पैटर्न. देयर इज अ वेरी यूनिक विच इज ओनली विद वन पर्सन. दैट यूनिक पैटर्न इज कॉल्ड द VNTR. इट्स वेरिएबल नंबर टैंडम रिपीट. इट इज नॉट रैंडम. ऐसा नहीं कुछ भी. इट इज नॉट रैंडम. द ऑपोजिट ऑफ रैंडम इज कॉल्ड टैंडम विच आई विल टीच यू इन अ लॉट ऑफ डिटेल. इट्स अ यूनिक पार्ट. यस एवरीबडी, आर यू गेटिंग माय पॉइंट? एवरी सिंगल वन. सो दैट यूनिक पैटर्न अगर किसी को पता चल जाए, आर वी एबल टू आइडेंटिफाई इट? कैन वी आइडेंटिफाई द यूनिक पैटर्न? यस एब्सोल्यूटली. कैन यू ऑल हियर मी? Yes, everyone. Thank you, Demons Flow. Can you all hear me? Make a heart if you all can hear me. And it was developed by the scientist known as Sir Alec Jeffreys in the year 1985. I'm going to move ahead to the next one. The DNA of organism carries none. Now, देखो बेटा, क्योंकि वो वाला जो part है, वो हम सब में unique है. That means आपका जो VNTR है, वो मेरे VNTR से different है. At the end of the day, we are all homo sapiens. So, क्या ऐसा हो सकता है कि हम सबका DNA totally अलग हो जाए? Just look at it. हर एक human being में there is a DNA which is different. That means all the human beings will be totally different. But human beings belong to one species. Right, everybody? Thank you, Apoorva. Thank you so much. आ जाइए वापस क्लास में बच्चों. सो डीएनए ऑफ एन ऑर्गेनिज्म, हम सब में वो पार्ट डिफरेंट है. एंड सी कैसे बैंड्स बन रहे हैं. जस्ट लुक एट दिस व्यू. ऐसे बैंड्स बनते हैं, राइट? तो क्योंकि हम सब में वो पार्ट्स डिफरेंट है. भावना, यू आर सच अ स्वीट गर्ल, राइट? क्योंकि हम सब में वो सब पार्ट्स डिफरेंट है, इसीलिए उस पार्ट को कहते हैं रिपीटेटिव सीक्वेंस. वो बार बार रिपीट होता है. बट यू नो वॉट, इट इज अ नॉन कोडिंग सीक्वेंस. व्हिच सीक्वेंस? वो कोड नहीं करता है, क्योंकि वो हम सब में डिफरेंट है. प्लीज इन छोटी छोटी चीजों को समझो. इट इज रिपीटेटिव. दैट मीन्स अगर इतना लंबा डीएनए है, वो बार बार रिपीट होगा. दैट स्पेशल पार्ट. बट इट्स गोइंग टू बी नॉन कोडिंग, क्योंकि मेरा वीएनटीआर आपके वीएनटीआर से डिफरेंट है, आपका वीएनटीआर किसी और के वीएनटीआर से डिफरेंट है. देयरफॉर दैट पार्ट इज नॉन कोडिंग. राइट एवरीबडी, आर यू गेटिंग माई पॉइंट? Right? So that part is non-coding. It does not code for anything. Can I tell you a very important definition which comes in MCQs? Any part of the human DNA, any part which is repeated, I repeat again, any part which is repeated and which does not code for anything, I repeat, any part jo repeat ho raha hai, और जो किसी भी चीज का कोड नहीं करता है, इज कॉल्ड द सैट क्रोमोसोम सैटेलाइट. सो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ द सैटेलाइट क्रोमोसोम व्हिच कम्स इन एग्जाम्स? आई एम एक्सप्लेनिंग, प्लीज फोकस. सो ये देखो, ये पैटर्न्स हैं, ये बैंड्स हैं, ये पैटर्न्स हैं, देखिए सबके. सो एनी पार्ट व्हिच इज नॉन कोडिंग एंड रिपीटेटिव, आई रिपीट, नॉन कोडिंग एंड रिपीटेटिव इज कॉल्ड अ सैटेलाइट. और ये जो पार्ट्स हैं डीएनए के, जो आपके मेरे और हम सबके डिफरेंट पार्ट्स हैं, दे आर रेफर टू एज वेरिएबल बिकॉज ये डिफरेंट है हम सब में अलग अलग. दैट्स व्हाई वी कॉल देम वेरिएबल, बिकॉज इट डिफरेंट इन एवरीबडी. इट्स अ स्पेसिफिक नंबर ऑफ बेस पेयर्स. टैंडम बिकॉज इट्स नॉट रैंडम. इट्स नॉट रैंडम. इट फॉलोज अ स्पेसिफिक नेचर. फॉर एग्जाम्पल, माय डीएनए फिंगरप्रिंट विल बी सिमिलर, मार्क माय वर्ड्स, नॉट आइडेंटिकल. It cannot be identical except identical twin. I don't have I. वैसे अगर काश मेरी identical twin होती तो कितना मजा होता. मैं बोलती यार चार classes plus, पता है विदांत में classes होती है, सुबह की दो class you take, शाम की दो class I will take. Yes, कितना amazing हो जाता ना.
चलो 5 बजे की क्लास तुम लगाओ, मैं घूम के आती हूँ, 9 बजे की क्लास मैं लगा लेती. सो यस, सिर्फ आइडेंटिकल ट्विन्स. पर अगर वो कहती नहीं मुझे नहीं लेनी पाए, मुझे तो इंजीनियरिंग करना है, यस मैं तो जेई की कोचिंग करूंगी, मुझे नहीं करना बायो शायो. Yes, anybody. So, anyways, ye tandem. It's not random. So, my DNA will be very similar to my parents, not identical. It will be similar to my parents, not identical. Right? So, it's not random. Aap DNA fingerprinting. Unfortunately, aapne thode din pehle dekha Kerala mein one plane crash took place. At Kozhikode. So whenever there is a bomb blast, whenever there are plane crashes, and whenever there is severe mutilation, haath pair toot jaye, dhad sharir se alag ho jaye, the head has gone somewhere else, the torso has gone somewhere else, the hands have gone, how will you identify? How? So you identify on the basis of DNA fingerprinting. So it is not random. A person's DNA fingerprint will be similar to the biological relatives. Did you understand everybody? So number of repeats is specific from person to person. Ho sakta hai mere andar 53 base pairs repeat ho rahe ho, Poonamulu ke andar 53 base pairs. So it is specific, it is not random. So are you understanding? That's why children, if you pay attention, if you focus, I always go slowly when I have to teach you concepts, because you must have seen NTA is only focusing on concepts, right? कई बार क्या होता है remote के चक्कर में मैं गुम हो जाती हूँ, तो मुझे समझ में नहीं आता remote इधर है या इधर है. तो आपने देखा फिर मैं भरतनाट्यम वाला scene करती हूँ class में, right? थोड़ा slow motion में होता है, फिर मैं देखती हूँ remote इधर भी नहीं है, remote इधर भी नहीं है, remote इधर भी नहीं, मुझे चक्कर आ जाता है भरतनाट्यम का scene करके, फिर मैं ऐसे ऐसे घूमती हूँ. Yes, yes, everybody. अच्छा हाँ, फिर दिख जाता है मुझे रिमोट. यस ओके, मैं आपने देखा मेरी आईज ऐसे, मतलब ऐसे स्कैन कर, कहाँ गया रिमोट, राइट? चलिए. अच्छा बाय द वे, आपको पता होगा कि एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज करता है वेदांत, उसको वी क्विज कहते हैं. कभी देखा है आपने वी क्विज? वेदांत की ऐप जरूर डाउनलोड करो यार, उसमें वी क्विज आ रहा है. आपको पता है इंडिपेंडेंस डे वगैरह पे 35,000-40,000 का कैश प्राइज है. हैव यू डन इट? 45,000 ऐप का डाउनलोड करना, राइट? तो ऐप डाउनलोड करके उसमें भी, तो क्या हुआ कल वी क्विज के लिए मैं वो कर रही थी रिकॉर्डिंग या कुछ कर रही थी, तो वी क्विज में रिकॉर्डिंग कर रही थी ना, तो ये सीन जो ये है ना स्क्रीन, अगर इसको ज्यादा देर तक टच ना करो तो ये स्लीप मोड में चली जाती. तो आई वॉज रिकॉर्डिंग, तो मैंने किसी को रिक्वेस्ट किया था कि प्लीज आप माउस लेके ना स्क्रीन को मूव करते रहो, अदरवाइज वो स्लीप मोड में चली जाएगी. तो मैं रिकॉर्डिंग करने के लिए सामने देख रही थी, फिर मेरी आंखें उस पर जाए क्यों तो रिकॉर्ड यू नो माउस करते, तो पूरे रिकॉर्डिंग पता है मेरी आंखें कैसे आई हैं. फिर मेरे को ऑफिस वाले फोन करते हैं, मैम क्या हो गया था, आपकी आंखें ठीक है? आई वाज लाइक हाँ ठीक तो है. कहते ऐसे ऐसे क्यों कर रहे हो? मैंने कहा इसलिए कर रही थी, सामने रिकॉर्ड कर रही हूँ, कैमरा को देखे, फिर बोल रहे भाई स्क्रीन देख ले, फिर रिकॉर्ड कर रहे हो स्क्रीन देख लेना. यस चलिए आ जाइए. सो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के आपको मैं स्टेप्स बता देती हूँ कि क्या क्या स्टेप्स होते हैं डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के. सबसे पहले मुझे डीएनए को आइसोलेट तो करना है. डीएनए के बाहर साइटोप्लाज्म है, डीएनए के बाहर सेल वॉल है, अगर प्लांट सेल है तो सेलुलोज की सेल वॉल है, अगर फंगल सेल इज बी ट्राइंग टू आइसोलेट उसमें काइटिन इज देयर, बैक्टीरियल सेल है, दैन ग्राम है. सो द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज रिमूव द प्रोटीन, रिमूव द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, रिमूव द साइटोप्लाज्म, रिमूव एवरीथिंग एंड कम ऑन टू द आइसोलेशन ऑफ द डीएनए. डिड यू अंडरस्टैंड दिस? आइसोलेट द डीएनए, isolated, right? Point number one. Point number two, amplify the DNA. Can you have 100 people who are coming to your house, right? आपके घर में बहुत बड़ा फेस्टिवल है, आपका नीट रैंक नंबर 5 आया है, ऑल इंडिया रैंक 5. आपके सारे रिलेटिव जो कहते थे अरे ये तो पढ़ता नहीं है, ये तो पढ़ती नहीं है, वो सारे हमें तो पता था बचपन से बड़ा होशियार बच्चा है. Yes, हमें तो बचपन से ही पता था, वी न्यू सिंस बिगनिंग, वेरी गुड चाइल्ड. वो सारे रिलेटिव जो कहते थे ना इसका कुछ, मैं तो बचपन से ही कहती थी होनहार बलवान के होत चिकने पा, वो सब आ गए तो कितने समोसे लगेंगे? 100 समोसे, कम से कम 100 लोग तो आएंगे, यस और नो? तो जो कहते थे अरे ये तो बच्चा ही बढ़ा गया गुजरा बच्चा है. सो एम्पलीफिकेशन आइसोलेट, यू नीड टू इंक्रीज द अमाउंट ऑफ डीएनए बिकॉज यू हैव टू डू सो मेनी टेस्ट, यस और नो मैम?
पर यार एक बड़ी गलत बात है आप लोगों की, आप लाइक नहीं करते, सब्सक्राइब नहीं करते, शेयर नहीं करते। बताओ, यस इतनी मजेदार क्लास चल रही है, एक लाइक तो बनता है, यस और नो? इट्स योर बर्थडे टुडे ज्योति, विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे माय डियर चाइल्ड, एंड कम ऑन किड्स, लाइक शेयर सब्सक्राइब तो ऐसे करो जैसे आपका चैनल है, यस और नो? बताइए, चलिए, वेरी नाइस। सो एम्प्लीफिकेशन इंक्रीज, डाइजेशन ऑफ डीएनए, यू नीड टू डाइजेस्ट द डीएनए, क्यों? सो दैट यू गेट स्मॉल पार्ट्स, यू नीड स्मॉल, व्हाई डू यू नीड स्मॉल पार्ट्स, व्हाई? Because the VNTR is not a big part, it is a small part. I repeat, what are we doing? DNA fingerprinting. In DNA fingerprinting, what do we have to find out? Kuch to hai daya, pata lagao, iske DNA ka VNTR, the unique feature, kaun hai? Yes or no? That's not possible, Emmanuel. Right? So, sabse pehle DNA ko isolate karo, remove the outer coverings of the DNA. Then DNA ka increase karo amount, DNA ko digest karo so that you get small parts. Digest karke usko separate, and see, all of this will take at least 1-1-2-2 class. Therefore, I am paying a lot of attention, we are going slow and steady so that we are able to in detail see this in the class. Right everybody? So uske separate karna, that is called the agarose gel electrophoresis. फिर डीएनए के जो छोटे छोटे पार्ट्स हैं, आई पुट इट ऑन अ पेपर, एक पेपर पे। आपने कभी इंक पेन से काम किया? सी व्हेन यू वर वेरी यंग, जब आपने लिखना शुरू किया होगा तो आपने इंक पेन यूज किया होगा, एंड जब इंक गिर जाए तो टिश्यू पेपर से इंक पहुंची होगी, दैट्स कॉल्ड इज ब्लॉटिंग। सो जब आप डीएनए को, व्हेन यू टेक द डीएनए एंड यू पुट इट ऑन अ पेपर, दिस इज अ स्पेशल पेपर मेड अप ऑफ नाइट्रोसेलुलोज, यू कॉल इट ब्लॉटिंग। एंड जब डीएनए को आप रेडियो आइसोटोप से लेबल करते हो, डू यू सी दैट द डीएनए इज शाइनिंग हियर? Small, small parts of DNA which are shining. So these small parts of DNA which are shining are referred to as the autoradiograph. Right? Ajay, step one of DNA fingerprinting spooling is 100% MCQ question. 100%. सबसे पहले अगर आपको फंगस का डीएनए सेपरेट करना है, फंगल की सेल वॉल होती है, व्हाट इज अ फंगल सेल वॉल मेड अप ऑफ? काइटिन। तो आपको डालना पड़ेगा काइटिनेज टू रिमूव द सेल वॉल। अगर आपको प्लांट्स की सेल वॉल निकालनी है, यू वांट टू टेक आउट द डीएनए फ्रॉम अ प्लांट सेल, तो प्लांट्स के लिए आपको क्या डालना पड़ेगा? सेलुलेस। अगर आपको बैक्टीरिया का डीएनए सेपरेट करना है, एंड आपको पता है बैक्टीरिया का डीएनए इज मेड अप ऑफ नैग्नैम, तो आपको क्या डालना पड़ेगा? यू विल हैव टू ऐड लाइसोजाइम व्हिच विल रिमूव द बैक्टीरियल सेल वॉल। सो सेल्स आर ब्रोकन डाउन, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। Cells are broken down using a detergent or a part like chitinase, cellulase, lysozyme, which will remove the cell wall. आपको प्रोटीन हटाना पड़ेगा साइटोप्लाज्म में। कोई लिपिड है, कोई आरएनए है, प्रोटीन हटाने के लिए क्या डालोगे आप? प्रोटीएज। अगर सेल में लिपिड हटाना है आपको, क्या डालोगे? लाइपेज। देयर इज आरएनए, यू वांट टू रिमूव द आरएनए, व्हाट विल यू ऐड? आरएनएज, यू विल ऐड ऑल ऑफ देम, यस और नो? शोमदत्ता, वर्षा, अमन, राइट एवरीबडी? गरिमा कह रही है, बिफोर अ मंथ आई सॉ दिस चैप्टर विच वॉज स्टार्टेड एंड इट इज स्टिल गोइंग ऑन। बिल्कुल गरिमा सिंह जी, आपने एक महीने पहले देखा था ये चैप्टर स्टार्ट हुआ था, ये अभी चल रहा है, क्योंकि क्या करें, हम वन शॉट लेक्चर्स में बिलीव नहीं करते। हम बिलीव करते हैं कि अक्टूबर से पहले आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा, वो भी डिटेल में, और उसके बाद हम 11th रिवाइज करवाएंगे, वो भी और डिटेल में, और उसके बाद जैसे 2020 को डिटेल में MCQs करवा रहे हैं, वैसे ही डिटेल में MCQs करवाए जाएंगे, ताकि आप अपनी बायो की प्रिपरेशन के लिए हम पर ट्रस्ट कर सको। क्योंकि कहा जाता है ना, वो आपके स्कूल कॉलेज में कई बार मेरे को बच्चे बताते हैं, दो दिन में एक टॉपिक खत्म हो गया, तो ना इधर के रहे ना उधर के। यस, तो ऐसे काम तो बी बायोट्रॉनिक में नहीं होता।
यस और नो। और अगर आप देख रहे हो कि कॉन्सेप्ट इतने स्ट्रॉन्ग है, इसलिए 2020 के बैच में 2 महीने से क्लासेस नहीं चल रही है, सिर्फ एमसीक्यूज चल रहे हैं, क्योंकि उनकी थियोरी हो चुकी है। डन, यस, आ जाइए वापस। सो सेल कॉन्टेंट्स आर ट्रीटेड विद प्रोटीज, प्रोटीज डाल दिया मैंने, लाइपेज डाला, आरएनएज डाला, आई रिमूव द सेल कॉन्टेंट्स। फिर मैंने सारे सेल डेब्री को क्या कर दिया, सेंट्रीफ्यूज, एंड द वन विच इज फ्लोटिंग, अब मैंने एक पाइप डालकर फ्रॉम द सुपरनैटुरल फ्लूइड चिल्ड एथेनॉल डालकर आई हैव सेपरेटेड द डीएनए। यस और नो? थैंक यू कविता। डिड यू अंडरस्टैंड एवरीबॉडी? Did you all understand? I repeat, first I removed the cell wall with the help of chitinase, cellulase, lysozyme. I purified it by removing the protein, lipid or RNA. I added the chilled ethanol and I took a glass tube to spool like this. Round and round, jaise hum noodles ko karte hain. Maggi khaiye? So we do like this. That's precisely what spooling is. That's called as spooling. You remove. Amplification. So there was a scientist जिनका नाम था एलेक जेफरीज, जिन्होंने डीएनए फिंगरप्रिंटिंग दी। एक और साइंटिस्ट थे, राइट रोहन, उनका नाम था कैरी म्यूलिस। क्या नाम था उनका? कैरी म्यूलिस। और कैरी म्यूलिस ने हमें एक टेक्निक दी जिसको हम कहते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। मैं आपको पीसीआर पहले करवा चुकी हूं। सो देयर वाज अ साइंटिस्ट कॉल्ड कैरी म्यूलिस। कैरी म्यूलिस ने हमें एक टेक्निक दी, द टेक्निक इज कॉल्ड एज पीसीआर, विच इज नथिंग बट पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, विच इज अ टेक्निक टू एम्प्लीफाई, इंक्रीज द अमाउंट ऑफ डीएनए। डीएनए डबल स्ट्रैंडेड होता है। जब हम डीएनए का टेम्परेचर बढ़ाते हैं टू 95 डिग्री सेल्सियस, दोनों स्ट्रैंड सेपरेट हो जाते हैं और बीच का हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हो जाता है। दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज डीनेचुरेशन। अगर आप एटीजीसीज एड करेंगे, सो अकॉर्डिंग टू कॉम्प्लीमेंटारिटी ऑफ द डीएनए बेस, ए की जगह टीटी के साथ, ए जी के साथ, सी एंड सी के साथ जी, द डीएनए विल फॉर्म टू स्ट्रैंड्स अगेन। This happens close to 72 degrees Celsius, but the human DNA polymerase cannot work at 72 degrees Celsius. So what is going to work here? TAC polymerase, TAC. So annealing will be with the help of RNA primer, and obviously after adding the RNA primer, extension ho jayega and the entire DNA will be produced. So agar aapne itna sa DNA identify kiya tha crime scene se, इतना सा स्मॉल डीएनए विच यू आइडेंटिफाइड फ्रॉम द क्राइम सीन, आप उसको विद द हेल्प ऑफ द थर्मोसाइक्लर मशीन, थर्मोसाइक्लर विच इज यूज्ड टू डू द पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, यू कैन एम्प्लीफाई द डीएनए। राइट एवरीबॉडी? राइट ज्योति, अंजलि, मैस्कॉट्स, इज इट क्लियर? आर यू अंडरस्टैंडिंग? रसूल विश यू अ वेरी हैप्पी बर्थडे। ओ दैट इज इट, राइट, परफेक्ट, क्लियर है। सो मैंने दो चीजें कर ली अभी तक। व्हाट आर द टू थिंग्स दैट आई हैव डन? नंबर वन, आई हैव प्यूरिफाइड द डीएनए, राइट? नंबर वन, आई हैव आइसोलेटेड द प्योर डीएनए विद द हेल्प ऑफ स्पूलिंग। देख लीजिए, ये है आइसोलेशन, एम्प्लीफिकेशन, डाइजेशन। सो सबसे पहले मैंने क्या किया है, आई हैव आइसोलेटेड, स्पूलिंग किया, उसके बाद क्या किया, एम्प्लीफिकेशन थ्रू पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। अब मुझे डीएनए को छोटे छोटे टुकड़ों में काटना है। What do I have to do? I have to break down the DNA into small parts. What are the small parts called? मैंने शुरू में बोला DWCC. What is the small part called? It is called as a variable number tandem repeat. What is it called? VNTR. So I will digest the DNA into really small parts. I will digest by the name of the enzyme जिसका नाम है restriction endonuclease. क्या नाम है इसका? रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस। आई विल डाइजेस्ट एंड फिर इकट्ठे हो जाएंगे मेरे पास बहुत छोटे छोटे पार्ट्स ऑफ डीएनए। और इन छोटे, और ये कहां पे कट करती है आपको पता है? बायोलॉजी में मैं आपको इन डिटेल पढ़ाऊंगी। इट कट्स एट वेरी स्पेसिफिक पॉइंट्स कॉल्ड एज द पैलिंड्रोम्स। कहां कट करती है? Very specific points called the palindromes. So I'm going to cut them there at the palindromes, and for the chote chote parts hai, by doing the next process, which is called as, what is the next process called? Agarose gel electrophoresis. So is process se
मैं डीएनए को सेपरेट कर लेती हूँ. डीएनए इज नेगेटिवली चार्ज्ड. अगर डीएनए नेगेटिवली चार्ज्ड होता है तो इट मूव्स टुवर्ड्स अ पॉजिटिवली चार्ज्ड एनोड. बेस में मैं यूज करती हूँ अगार. आई पुट इट टुवर्ड्स अ कैथोड. द स्मॉल डीएनए जो मुझे चाहिए होता है, VNTR इज वेरी वेरी स्मॉल. जो स्मॉल डीएनए मुझे चाहिए, इट विल मूव टुवर्ड्स अ पॉजिटिवली चार्ज्ड एनोड. स्मॉल डीएनए, लो मॉलिक्यूलर वेट, इट मूव्स मच फास्टर एंड मूव्स टुवर्ड्स अ पॉजिटिवली चार्ज्ड एनोड. अगार का बेस पोरस होता है. टू सी द मूवमेंट ऑफ अ ट्रांसपेरेंट डीएनए ऑन ट्रांसपेरेंट अगार, आई यूज इथीडियम ब्रोमाइड डाई एंड आई पुट अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस, राइट? और मुझे डीएनए मूव करता हुआ नजर आता है. सो कैन आई टीच यू द अगारोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस ऑनवर्ड्स, बिकॉज इट विल टेक अस अ लॉट ऑफ टाइम टू डू इट इन अ लॉट ऑफ डिटेल. एल्कली सॉल्यूशन से क्यों करते हैं, कैसे उसको ब्लॉट करेंगे, कैसे उसको हाइब्रिडाइज करके ऑटो रेडियोग्राफी बनाएंगे, और एक वीडियो. इट इज गोइंग टू बी अमेजिंग लेक्चर गाइज, बट आफ्टर टेकिंग द टेस्ट टुमारो, मे बी इन द नेक्स्ट क्लास इल्यूशन, आई विल डू दिस इन अ लॉट ऑफ डिटेल. Done, done, not done. Pakka, promise. So DNA fingerprinting will be done in two halves with you. But usse pehle mujhe aapse ek badi important baat hai. Can we do the Menti quiz? Yo, right? Agli class was pure handmade mind maps ki storytelling ki class, because this is amazing. Ye kaise sheets aa rahi hai, kaise nitrocellulose paper pe main absorb karungi. It is going to be beautiful. Main agaros gel electrophoresis se handmade mind maps banakar agli class mein start karne wali hu. चलिए तो एक काम करते हैं, जल्दी से बढ़ जाते हैं. कल आपका सरप्राइज टेस्ट है, सारा पढ़कर जरूर आना है. नेक्स्ट वन फुल स्क्रीन आ जाए. आई थिंक वी विल ओनली बी एबल टू डू टू क्वेश्चंस टुडे, बिकॉज हमारे बाकी क्वेश्चंस विल बी रिलेटेड टू अगारोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस. लीजिए बताइए, जल्दी कीजिए. मेंटी का कोड है 13475. थैंक यू अतालफा. हां जी हरलीन, आपका पूरा 11th और पूरा 12th इज मेरी जिम्मेदारी. आप 2020 वालों से पूछिए एग्जाम थर्ड में से 26 जुलाई हुआ, 26 जुलाई से 13 सितंबर हुआ, पर एक भी दिन कोई भी क्लास कैंसिल नहीं हुई. यस और नो ऋतिक 13475, कितने लोग हैं, कितने लोग हैं? आस्था इज देयर जो सुबह आती है, राइट? पुंगल उजर, कितने लोग हैं? पायल गर्ग है. एवरी डे वी हैव टेकन क्लासेस, एवरी सिंगल डे. आपका चैनल है, वी विल मेक श्योर दैट वी टीच यू वेल. यस, क्विक क्विक क्विक, एवरीबडी ज्वाइन द मेंटी. Every single one of you join the mentee. Quick, starting in 5, 4, 3, 2, 1, and question number 1 on your screens. Chaliye bachcho, get ready for the DNA fingerprinting 1 question. शुभांगी आप ज्वाइन कर सकते हैं menti.com पे जाके, कोड है 13475. अरे नॉन कोडिंग सीक्वेंसेस. Ask her what happened. Quick, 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 quick. Variable number, tandem repeat, mini satellites. Variable number, target.
Both hands be quickly. Well done, guys. I can already see the energy building up. I know you've done well. And guys, don't go without subscribing. Don't go without becoming a part of We Biophonics. Chaliye. It has to be, yes. Variable number, tandem repeat, mini satellites. Confused ho gaye, sare options nahi pade. Yes, next question on your screens, please. Apoorva to you, Devansh, Sandra, Cake, Shravya, Vaishnavi. Okay, Lahari, tomorrow I will, pakka promise. Aditya and Hindu, I promise you. Tomorrow, two lines of Telugu Mahesh Babu style. To denature DNA bonds in the gel and separate double-stranded DNA into single-stranded DNA is done using denature. NaOH probe ethyl bromide. Vasudevan, stay tuned. We will start the next chapter in a big way. I will definitely teach you evolution. Definitely we will teach you evolution. Ethyl bromide nahi hai. Denature karna hai. You have to separate it. You have to break the bonds. NaOH. So iske baad wale jo hai, wo abhi tak humne theory nahi kiya hai. So we will not do it. Hello, we biotronic. MAMs. Sahina, Thamina, Erom, Vinesh, Swati, Apoorva to you, Vinesh, Thamima, Harini, Swati, Hello, We Biotronics, Sahina, Mimes and Erom. So, isi ke saath, aaj ki class ko hum khatam karte hain. I will see you tomorrow, sharp at 9 for the super amazing surprise test. Don't miss it. Right? Aur kal subah 8 o'clock milte hain, the NTA paper discussion. Khuda hafiz. Take care. Salaam. Bye-bye. See you in the next class, my dear kids. And take very good care of yourself. I will start DNA fingerprinting part 2 in the after tomorrow's class. Bye.